गुरुग्राम के लोग मंगलवार को भी कड़ाके की ठंड से जूझते नजर आए। एक दिन पहले ही शहर में तापमान 0.6 डिग्री सेल्सियस तक गिर गया था, जो पिछले करीब 50 वर्षों में सबसे कम है। हैरानी की बात यह है कि गुरुग्राम का ये तापमान कई हिमालयी हिल स्टेशनों से भी कम रहा। वहीं राजधानी दिल्ली भी ज्यादा पीछे नहीं रही, जहां न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। भारतीय मौसम विभाग IMD के आंकड़ों के मुताबिक सोमवार सुबह गुरुग्राम में 0.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज हुआ, जो 22 जनवरी 1977 के रिकॉर्ड की बराबरी करता है। शहर में इतनी तीव्र ठंड बहुत कम देखने को मिली है। इससे पहले गुरुग्राम में इससे कम तापमान केवल 3 बार दर्ज किया गया था। 5 दिसंबर 1966 को -0.4 डिग्री, 11 जनवरी 1970 को 0 डिग्री और 22 जनवरी 1979 को 0.3 डिग्री सेल्सियस। सोमवार को गुरुग्राम का तापमान कई मशहूर पहाड़ी इलाकों से भी कम रहा। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा और पालमपुर में भी न्यूनतम तापमान 3 डिग्री, जम्मू में 3.4 डिग्री दर्ज किया गया है। वहीं उत्तराखंड के मुक्तेश्वर, जालीग्रांट और टिहरी में तापमान 4.1 डिग्री सेल्सियस रहा। उत्तर पश्चिम भारत और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के बड़े हिस्से में शीतलहर का असर बना हुआ है। दिल्ली के सफदरजंग इलाके में न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस रहा। अन्य मैदानी क्षेत्रों में भी तापमान लगभग जमाव बिंदु के आसपास पहुंच गया। हिसार में 2.6 डिग्री, अमृतसर में 1.1 डिग्री, चूरू में 1.3 डिग्री, करनाल में 3.5 डिग्री और मेरठ में 4.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इस असामान्य ठंड के पीछे का कारण बताते हुए IMD के महानिदेशक M मोहापात्रा ने कहा कि सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के चलते पहाड़ी इलाकों में बादल छाए रहे, जिससे रात के समय गर्मी बाहर नहीं निकल पाई और वहां न्यूनतम तापमान अपेक्षाकृत अधिक रहा। उन्होंने कहा, ऊंचाई वाले क्षेत्रों में रात के दौरान बादल बने रहे, इसी वजह से वहां तापमान बहुत ज्यादा नहीं गिरा। स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने चेतावनी दी है कि लंबे समय तक अत्यधिक ठंड के संपर्क में रहने से फ्रॉस्ट बाइट, फ्लू और सांस से जुड़ी बीमारियां जैसे अस्थमा और ब्रोंकाइटिस गंभीर हो सकती हैं, खासकर बुजुर्गों और बच्चों के लिए। वहीं वाहन चालकों को भी देर रात और सुबह के समय कम दृश्यता और सड़क हादसों के बढ़ते खतरे को लेकर सतर्क रहने की सलाह दी गई है। आप देख रहे हैं सौगंध TV, सौगंध वतन की।